इफ आई हेट माई सेल्फ एंड आई एम क्लेमिंग आई लव यू, मेरा हार्ट क्लोज है। और वो जब हार्ट क्लोज है ना, तो जो मेरी सोल की इन्फिनिट अबंडेंस है उसकी एक्सेस भी क्लोज है। फिर क्या होता है कि हम उस तरह से पीस और जॉय नहीं एक्सपीरियंस कर सकते फॉर नो रीजन। यूजुअली हमें पीस और जॉय मिलता है बाय हैविंग स्टफ, by having certain thing, like I need to get a master degree for me to feel better, I need to get married for me to feel good। लेकिन जिस तरह से हमें लेकिन हमें जैसे क्रिएट किया गया ना, आई कैन फील 100% हैप्पी एंड पीसफुल इवन इफ आई हैव नथिंग। वो हार्ट ओपन होने से होता है, और मैं वो टीच करती हूँ, और मैं कंटिन्यूसली वही स्टडी करती हूँ।